तो दुकान है डॉक्यूमेंट वाली, ये रजिस्ट्री है और ये रजिस्ट्री होने के बाद 1956 के अंदर मेरी दादी को ग्रांट हुई थी जगह, जिसके डॉक्यूमेंट मेरे पास सारे मौजूद हैं। उसके बाद 2002 के अंदर ये खाता है जो मेरे वालिद साहब के नाम पे ट्रांसफ़र हुआ है। पिछले 70 साल में 10 दफ़ा रोड बन चुका है। किसी ऑफिसर ने कभी भी इंक्लोजमेंट का हमें नहीं कहा। आज अचानक इनको याद आता है कि ये इंक्लोजमेंट है। रात को 10:30 बजे अंधेरे में हमारी दुकान गिराई गई, सामान भी नहीं निकालने दिया हमें। बंद दुकान, हम तो घर पे थे, ये बंद दुकान गिराई गई है। इस दुकान की वजह से मैं कोर्ट के अंदर भी गया, मैंने कोर्ट से भी रब्ता किया। वहाँ पर हमारा अगले महीने की 7 तारीख को केस लगा हुआ है और जिसके हमने नोटिस भी इनको निकलवाए थे, इंतजामिया को, सबको। इन्होंने उसके लिए भी हमें टाइम नहीं दिया। ये देखें, सेशन कोर्ट से हमने नोटिस भी निकलवाए, इन्होंने उसकी भी नहीं सुनी। और आधी रात को अंधेरे के अंदर 10:30 बजे 11 बजे हमें सामान भी नहीं निकालने दिया। उससे पहले हमारी दुकान तोड़ दी गई है। सारा सामान देखिए अभी किस हालत के अंदर हमारा पड़ा है। सारा सामान इंतजामिया ले गई, आधा सामान उठा के, आधा पड़ा कुछ पड़ा जो इनसे उठ नहीं सका। अब सर हमें आपसे डीसी साहब, एसी साहब और मुख्तियार साहब, हमें आपसे इंसाफ की अपील है। ये बदमाशी की गई है, ये खुली दहशतगर्दी की गई है हमारे साथ। कुछ भी नहीं दिया सामान था जो आपका, हमें अगर उन्होंने नोटिस दिया तो हमने उसका जवाब भी दिया था। हमने बोला कि हमारे पास रजिस्ट्री है, खाते हैं, आप आएँ और चेक करें। ये रिसीव करा के लाए? हम उनसे ये रिसीव भी करवा के लाए थे। हमने जो उन्होंने नोटिस निकाला था, हमने उनको जवाब दिया कि आप आएँ, चेक कर ले। हमारे पास 200 फुट के खाते हैं, अराजी है, हमारे पास 200 फुट के कागज़ हैं, रजिस्ट्री है। अगर आपके पास 1 इंच भी फालतू है तो आप तोड़ दे भले। कोई नहीं आया वहाँ से, कोई इंतजाम नहीं आया। आए तो सिर्फ ये तोड़ने के लिए आया डायरेक्ट। ये खुली दहशतगर्दी है, ये बदमाशी हो रही है। तो अगर हम मजलूम है ना, इसलिए हमारे से बदमाशी की जा रही है। दुकान किसने तोड़ी? इन्होंने रात को इंतजामिया ने तोड़ी है, सारे मुलविस इंतजामिया में। इंक्लोजमेंट नहीं गिराई। आप वहाँ से देखते हुए और इब्राहिम कॉलोनी तक चले जाएँ, आपको एक दुकान, कोई भी आदमी जिसकी कोई बिल्डिंग गिरी हो या कोई दुकान गिरी हो, वाहिद एक हम हैं जिसको इन्होंने बेरोजगार करा। हमें नोटिस दिया जाता है। आपका मुतालबा क्या है? हमारा मुतालबा ये है कि हमारे साथ इंसाफ किया जाए और जो हमारे कागजों के हिसाब से 200 फुट जगह है हमारे को लेके दी जाए। हमने 70 साल से हम यहाँ पर बैठे हैं, किसी को याद नहीं आया। 10 दफ़ा रोड बन चुका है, कभी इंक्लोजमेंट में नहीं आई। आज अचानक इंक्लोजमेंट में आ गई। 70 साल से हम यहाँ पर बैठे हैं, कभी भी इंक्लोजमेंट में नहीं आई। 10 दफ़ा रोड बना है ये। और ये इंतजामिया कह रही है कि आपके कागज़ दुरुस्त हैं। इंतजामिया के दुरुस्त होने के बावजूद भी हमारी दुकान तोड़ दी गई। किस बात की खुन्नस निकाली गई है हमारे से, किस बात का हमारे से बदला लिया गया, किसके कहने पे तोड़ी गई है, अभी इंतजामिया को पता। आप जाके इंतजामिया से पूछो हमारे से किस बात का गुस्सा निकाला गया हमारे से। इंतजामिया हमें नोटिस दिया, हमने कानूनी तौर पर नोटिस का जवाब दिया, रजिस्ट्री उनको जमा कराई, खाता दिखाया, कोर्ट नोटिस दिया है। सेशन कोर्ट की 7 जुलाई की हमारी तारीख है। इतना भी उन्होंने हमें इंतज़ार नहीं किया, जिसमें कोर्ट का फॉर्मल लेटर है। और इंतजामिया साइंस समर शाह के पास भी गए थे हम लोग, उन्होंने हमें मुतमिन किया, हमारे डॉक्यूमेंट्स लिए, बोला हम आपको वेरिफिकेशन करते हैं, हम आपको बिल्कुल इंसाफ करेंगे। उनसे हमसे वादा किया, बुलाया हम ऑफिस में गए, हमसे वादे का उन्होंने वादा मुतालबा हमने रखा, उन्होंने वादा किया। अब उसके बाद रात को इंतजामिया फिर 10:30 बजे आई है, हमारी दुकान भी गिराई है, हम लोग चले गए थे, सारा हमारा नुकसान हो गया। सारी तुम्हारे सामने सारी टूटी पड़ी मेरी दुकान। दुनिया सामान लेगी, कुछ इंतजामिया लेगी, कुछ दुनिया ले गई। ये दुकान सामने सारी टूटी पड़ी। सर लाखों हमारे देख लो, सारा मिठाई का काम था, कोल्ड ड्रिंक का काम था, डीप फ्रीजर पड़ा, शोकेस पड़े, दुनिया भर का सामान था, सारा सोलर प्लेट था, यूपीएस था, मेरी बैटरी थी। अब अंदाज़ा कर सकते हो कितना मेरा नुकसान हुआ। 10:30 बजे रात को बंद दुकान, ताले में लगा पड़ा था, ताला था, मेरी दुकान बंद थी। बंद दुकान को बल्दिया के ट्रैक्टर से गिराया गया। ऐसे सब कुछ मौजूद थे। मुख्तियार खान ने हमसे ताउन किया, उनकी मेहरबानी है, वो ताउन किया, बोला आपके इंसाफ करेंगे। हम ऐसी साहब ने इनकार कर दिया, बोला तोड़ेंगे, तोड़ के चले गए। ये हमसे मुतालबा ही कर सकते हैं। अभी आवाम खड़ी है, हम सारे कहने बेरोजगार कर दिया हमारे को, हम कहाँ जाएंगे? गरीब आदमी सारे के साथ काम करने वाले हम कहाँ जाएंगे? हमारा क्या कसूर था? पूरा टनोले नाले बने। हम कहते हैं हमारे वेरिफिकेशन करो, हमारे कागज़ को मानते हैं, ओके करते हैं, बोलते हैं तुम यहाँ नहीं हो, कहीं और है तुम्हारे डॉक्यूमेंट। हम तो 56 साल से इधर ही बैठे हैं। अब उनको याद आ रहा हम कहाँ हैं, किधर और हैं। हमारे डॉक्यूमेंट्स तो मान रहे हैं, बिल्कुल मान रहे हैं, तुम्हारे डॉक्यूमेंट्स ओके, हर चीज़ ओके, हम तुम्हें ढूंढ कर देंगे। यहाँ पे हम तुम्हें 200 फुट जगह तुम्हारी बनती देंगे। अब देंगे, पहले मुझे तोड़ी क्यों? पहले तुम मुझे दो।
फिर मेरी तोड़ दो, मैं तो कह रहा हूँ मेरी तोड़ दो। कोर्ट नोटिस भी मौजूद है। नोटिस कोर्ट का नोटिस है, हमें अपनी दो तोड़ दो, हम कह रहे हैं हमारे फालतू है तोड़ दो। अच्छा उसके बाद हमें रोड मसला ये है कि चंबल रोड पहले यहाँ से चालू हुआ है ना, ये यहाँ तक क्लियर कर दिया इन्होंने दोनों तरफ से। इनकी रिक्वायरमेंट है 50 फीट अंदर ही अंदर, जो कि पूरी हो गई है। इस नाले से लेके उस नाले तक 50 फीट होगी है। अच्छा वो रोड है टेढ़ा, अच्छा ये इनसे मिलेगा नहीं, इनके 20 साल से भी नहीं मिलेगा, क्योंकि रोड टेढ़ा है। अभी ये समझ रहे नहीं है लोग, ना इंतजामिया समझ रही है इनको। हम बावर ये करा रहे हैं भाई रोड टेढ़ा है, रोड टेढ़ा होने की वजह से रोड तो कभी भी नहीं मिलेगा, एल देना पड़ेगा इनको। अभी यहाँ से तोड़ेंगे तो पीछे जाके एल देना पड़ेगा, लाजमी देना पड़ेगा। आप वहाँ से खड़े होकर देखें तो वो 3 दुकानें जाएंगी, अगर वहाँ से खड़े होकर देखोगे तो ये 3 दुकानें जाएंगी। रोड टेढ़ा है, ये रोड इस साइड को आ रहा है, वो रोड इस साइड को आ रहा है। अच्छा जब जगह जगह 50 मिनट की रिक्वायरमेंट जो गवर्नमेंट का रोड बन रहा है वो पूरी होगी, फिर क्यों तोड़ रहे हैं? ये तो रिक्वायरमेंट होगी ना 50 फीट की, फिर क्यों तोड़ रहे हैं? 100 फुट दे चुके हैं हम इसमें, ये तोड़ के भाई ये रिक्वायरमेंट थी 50 फीट पूरी होगी, तोड़ दी है उन्होंने। अच्छा 50 फीट उधर होगी, ये फिर बीच में कोना क्यों तोड़ रहे हैं? यहाँ मुतालबा करेंगे भाई मुतालबा हम तो ये करेंगे, ये तो नाइंसाफ़ी हो रही है ना। जब आपने एक दफ़ा तोड़ दी, आपने फीता लगाया, यहाँ पे 50 फीट आपकी पूरी होगी, आप 50 से 52 फीट रोड नहीं बना रहे हो। आपकी रिक्वायरमेंट 50 है तो 50 मिल गई आपको, फिर क्यों तोड़ रहे हैं? सवाल पूछना चाहता हूं जो भी यहाँ पर ज़िले के जो इंचार्ज हैं कि ये जो रजिस्ट्री जो है, जो खाते हुए हैं, रजिस्ट्री हुई है, आया ये क्या जाली है या ये कब्ज़ा है? अगर जाली है तो हम कहते हैं कि हमें कोर्ट में घसीटा जाए, हमें कोर्ट में घसीटा जाए। अगर ये असल हैं तो इसके बदले में या इसके ऊपर हमें इंसाफ दिया जाए, ठीक है। अभी हमने इसकी ख़रीदारी की, परचेजिंग की, पैसे भरे, स्टाम्प के पैसे भरे, सब चीज़ें ठीक है हमने किए हैं, उसके बावजूद भी हम दर बदर के हो रहे हैं, ख़रीदने के बावजूद भी। लेकिन हमारे बराबर में ही जो है ना 2-4 दुकानें ऐसी हैं जिनके पास डॉक्यूमेंट्स भी नहीं होंगे। हम ये कहते हैं जिसके पास डॉक्यूमेंट्स हैं उसकी ना तोड़ी जाए, और जिसके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है उनको बुलाया जाए, सबके डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएँ। और सर्वे नंबर ये है 1021, इसका हम मुख्तियारकार साहब, AC साहब, सिटी सर्वेयर साहब और DC साहब से हम अपील करेंगे कि इस 1021 का जो सर्वे नंबर है इसका टोटली जो है आप पैमाइश करें, ठीक है, पैमाइश करें। अगर हमारी जगह निकलती हो, अभी भी तोड़ने के बावजूद भी अगर निकलती हो तो हमें दी जाए, नहीं निकलती तो कोई मसला नहीं है, लेकिन कम से कम डॉक्यूमेंट सबके चेक किए जाएँ कि किसके कब्ज़े में कितनी ज़मीन है। हत्ता कि अगर ये डॉक्यूमेंट चेक होंगे ना लोगों के, तो इतना तक होगा कि इस रोड से, मोजदरिया रोड से आर पार गली हो रही है कुम्हारपाड़े में, आप पीछे कुम्हारपाड़ा है, आर पार गली हो रही है, लेकिन बहुत सारे लोगों ने बाकायदा कब्जा करके उस गली के ऊपर कब्जा करके दुकानें बना के हज़ारों लाखों रुपए का साल में किराया ले रहे हैं, ठीक है। उनको कोई कुछ नहीं कह रहा, बल्कि वो हमारे ऊपर ही खड़े हो रहे हैं, ठीक है। हम भले खड़े हो, ठीक है, अगर हम गलत हैं हमारे ऊपर पूरा भले पाकिस्तान खड़ा हो, कोई मसला नहीं है, लेकिन हम ये कहते हैं अगर हम जायज़ हैं तो हमारा हक दिया जाए, और जो नाजायज़ है जिन्होंने कब्जा कर रखा है उनसे खाली कराई जाए। हम तो ये कहते हैं कि आधे घंटे के हमें नोटिस के पे बुलाएं, हम अपने डॉक्यूमेंट्स लेके आएंगे। उन्हें आप 10 दिन का टाइम दें कि आप 10 दिन में अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर आएँ, तो वो 10 दिन में भी नहीं आएंगे, क्योंकि किसी हमें पता नहीं, डॉक्यूमेंट्स है ही नहीं किसी के पास, सब ऐसे ही बैठे हैं, ठीक है ना। हम यही बार बार कह रहे हैं कि इस 10-21 का सर्वे कराया जाए कि किसके पास कितनी ज़मीन है। इधर ऐसे भी लोग हैं जिनके पास 2100 रजिस्ट्री है, 3000 पे कब्जा करके बैठे हैं। भाई वो क्यों कब्जा करके बैठे हैं? मतलब जिसकी रजिस्ट्री है वो दरबदर का हो रहा है, और जो कब्जे करके बैठे हैं वो जो है बासर आदमी, वो खुश है, उसको कोई छेड़ नहीं रहा क्योंकि वो बासर है। बात ये है भाई। तो हम AC साहब, मुख्तियारकार साहब, DC साहब, सिटी सर्वेयर, उनसे अपील करते हैं कि सबको बुलाएं, डॉक्यूमेंट्स मंगाएं, जिसके कब्जे में जितनी ज़मीन है उसकी पैमाइश करवा लें, ठीक है। अगर ये इंक्रोचमेंट में आ रही है तो तोड़ दें, अगर उनकी भी इंक्रोचमेंट में आ रही है तो हमें उसमें से, हम ये नहीं कहते उनको तोड़ दें, हमें उसमें से हमारी दिलाई जाए, बस दोनों साइड से पैमाइश की जाए। जो जुल्म हुआ है रात के अंधेरे में 10:30 बजे, इसका बंद दुकान में जो साढ़े रात को 10 बजे ये पूरी काबीना, पूरी टीम जो वैसे सोई हुई होती है, ये बासर लोगों के कहने पे ये बंद दुकान, ये लाखों रुपए का सामान बगैर नोटिस के तोड़ा गया है। इसका ज़िम्मेदार कौन है? जिसमें हम चेयरमैन साहब, समर साहब और
पता नहीं किस किस के पास गए, सब ने हमें यकीन दाने दिलाए। उन्होंने हमसे फ़ाइल मांगी बल्दिया में कि आप हमें अपने डॉक्यूमेंट्स दे दें, हम चलो इंक्वायरी करते हैं, फिर देख लेंगे, इस मामले को फ़िलहाल हम छोड़ते हैं। मगर हमें मुतमईन करके भेज दिया गया और पीछे से सारी टीम हम पे धावा बोल दिया गया कि तोड़ दो। ये क्या है, ये कौन सा इंसाफ है? बंद दुकान, लाखों का सामान, बेरोज़गार हो गया, मज़दूर बेरोज़गार, मालिक, और ये जायज़ काम कोई भी नहीं हो रहा। हमारा मुतालबा ये सामने डे नाइकी है, ये सिटी सर्वे, थोड़ा तो इंसाफ किया जाए, डे नाइकी को भी नापा जाए, सिटी सर्वे बीच में से रोड लिया जाए। हमें किसी की दुकान तोड़वाने का कोई शौक़ नहीं है, हमारे साथ इंसाफ किया जाए। ये आप देख लें, बंद दुकान में लाखों का नुकसान है, जितना भी है सबके पैमाश किया जाए। डॉक्यूमेंट्स वालों की दुकान तोड़ दी जाती है, जिनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है